अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं सब लोग। आज नवंबर की फर्स्ट डेट है और जैसा कि आपको पता है कि सीज़न चेंज हो रहा है, सर्दियों की तरफ हम आ रहे हैं। तो ड्यू टू चेंज ऑफ सीज़न सबको ही फ्लू हो रहा है। तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना एक ऐसी छोटी सी होम रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करूं, जो मैं खुद यूज़ करती हूं, अपने बच्चों को भी यूज़ करवाती हूं। तो आइए चलते हैं हम अपनी होम रेमेडी की तरफ। नंबर वन ये है कि आप सबको ठंडा पानी पीना छोड़ देना चाहिए। नॉर्मल पानी पिए, रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ। सीज़न वैसे ही चेंज हो रहा है। और आप कहवा लीजिए, गर्म चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। बॉयल एग लीजिए, वो बहुत अच्छा है आपकी सेहत के लिए भी और मौसम के लिहाज से भी। और सुबह उठ के आप नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद का डाल के पिए, उससे आपका गला भी सही रहेगा और आप एलर्जी से बचे रहेंगे। एक काम आपने और करना है कि एक नीम गर्म गिलास पानी का लेना है और उसमें नमक का 1 टीस्पून आप डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और इससे आपने गरारे करने हैं। ये आपकी तबीयत ख़राब हो या ठीक हो, ये आप सर्दियों में अपनी रूटीन रखें तो इंशाल्लाह आपका ना गला ख़राब होगा और ना ही आपको फ्लू वगैरह होगा। तो इससे जितने भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो मर जाते हैं। नाक में भी ये पानी आप दें और साफ़ करें इससे नाक अपनी, और गरारे भी करें तो इंशाल्लाह आपको कोई प्रॉब्लम। ये मेरे पास अब यहाँ पर जैतून का तेल है। नंबर 2 पे मेरे पास कलवंजी है। अब हम यहाँ पर एक ये मैंने रखा हुआ है आग पे रख के। इससे मैं, ये सर्विस कप है और जो भी ऐसी कोई छोटी सी होम रेमेडी बनानी होती है तो मैं इसमें बना लेती हूँ। और एक ऐसा ड्रॉपर लें, ये मेडिकल स्टोर पे इजीली आपको मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे जैतून का तेल लेंगे। तकरीबन हम 2 टेबल स्पून इसमें जैतून का तेल लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे 1 टीस्पून कलवंजी। आप इसको पीस के भी डाल सकते हैं और इस तरह साबुत फॉर्म में भी आप डाल सकते हैं। इसमें डाल के अब हम इसको आग पर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। इसको हमने काला नहीं करना, इसको हम इस पे इतना पकाएंगे कि ये इसमें कड़कड़ाने लगे और थोड़ा सा कलर ऑयल का चेंज हो जाए। बिल्कुल ब्लैक नहीं करना इसको। इसमें ऑयल में कलवंजी का असर जो है वो आ जाएगा और उसके बाद ये देखें आपके सामने मैं इस पे इसको पका रही हूँ। आपने मीडियम टू लो फ्लेम रखना है अगर किसी बड़े बर्तन में बना रहे हैं। मैं थोड़ी सी मिकदार में बना रही हूँ क्योंकि ये ड्रॉपर में डाला जाएगा और हम अपने नोज़ में ड्रॉपर इसके डालेंगे। ये देखें ये अब थोड़ा सा कड़कड़ाने लगा है और मैंने थोड़ा-सा ऊपर कर लिया है ताकि फ्लेम जो है वो हल्का रहे। ये बना चुकी हूँ मैं, इसको ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया था। अब ये ठंडा हो चुका है। जब ठंडा हो जाए तो इसको हम इस तरह से एक ड्रॉपर में पोर कर लेंगे। ड्रॉपर में डालने के बाद ये हमने इसको ड्रॉपर में डाल लिया है। ड्रॉपर में डालने के बाद हम इसकी कैप लेंगे, वो वाली कैप जिससे एक-एक ड्रॉप निकलता है। ये मेडिकल स्टोर से खाली भी मिल जाती है और अगर ना मिले आपको इस तरह का ड्रॉपर तो आप घर में गुलाबी अर्क गुलाब ये का जो होता मैंने है ऑयल वो ले ड्रॉपर लें। में भर के रेडी कर लिया है, इसको आप रात को सोते हुए एक-एक कतरा यहाँ हाथ रखेंगे, इस नोज़ में डालेंगे और फिर उसके बाद यहाँ हाथ रख के दूसरे नोज़ में डालेंगे और आप सो जाएँगे। और इंशाल्लाह आपको 2 दिन में ही इसका रिज़ल्ट पता चलेगा और आपका साँस लेने में जो दुश्वारी है वो सही हो जाएगी और अगर आपको फ्लू है तो वो सही हो जाएगा। ये मैंने आज़माया है अपने बच्चों पर भी और ख़ुद भी मैं ये यूज़ करती हूँ और इंशाल्लाह ताला ये लेने के बाद, आप ये इस्तेमाल करने के बाद आप मुझे कमेंट सेक्शन में इंशाल्लाह दुआएँ देंगे। टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफ़िज़।